मित्रों घटना है जूनागढ़ जय हिंद मैं इंस्पेक्टर कैलाश बड़ोदरा हमारी रेस्क्यूअर की टीम एक जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट के केशौद में मॉनसून ड्यूटी हेतु तैनात है आज सुबह डी एम सर के द्वारा एक निर्देश प्राप्त हुआ और हमें फोन करके एस डी एम केशौद ने बताया कि घेड़ बगेसरा में हमें लो लाइन एरिया बीच करना है हमारे साथ डी डी ओ साहब आए थे उनके साथ और प्रशासनिक अधिकारी आए थे और लो लाइन एरिया विजिट के दौरान बगसरा गांव के आउटर में जो कि चारों तरफ से पानी भरा हुआ है और करंट भी है पानी में कई किलोमीटर तक पानी का बहाव है उसमें एक बुज़ुर्ग दम्पत जिसमें एक सत्तर वर्षीय बुजुर्ग थे बासठ वर्षीय महिलाएँ थी वो खेती के एक छोटे से रूम में खेती के पास जो छोटा रूम बना था उसमें फंसे हुए थे उनको वहाँ से हमने रेस्क्यू किया रेस्क्यू करके सफलतापूर्वक उनको शिफ्ट किया गांव में और फिर बक्सरा गांव से एक सीरियस इंजर्ड महिला सीरियस इलनेस महिला और उनके परिवार के अन्य तीन सदस्य जिसमें एक महिला दो पुरुषों को टोटल चार को हमने रेस्क्यू किया है और आप देख ही पा रहे हैं कि रात काफ़ी हो चुकी है रात में रेस्क्यू करने में काफ़ी चैलेंजेज हमने फेस किए हैं कई किलोमीटर तक बोट चलानी पड़ी जिसमें कि कॉजवे थे कैनल थे छोटे मोटे और पानी में बहुत ज़्यादा बहाव था साथ में साथ में हमारे प्रशासनिक अधिकारी थे और जो चार लोगों को रेस्क्यू किया उनको बिठा रखे थे उसमें हमें समस्याएं आई फिर भी हमने सफलतापूर्वक रेस्क्यू को अंजाम दिया और लोगों को ला कर के विक्टिम के साथ एम्बुलेंस में शिफ्ट कर दिया है ताकि उनको आगे का एडवांस ट्रीटमेंट मिल सके हूँ आरवी रडिंद्रा तालुका विकास अधिकारी मांगरोड आ, आज रोज मान्य कलेक्टर साहिब માનનીય જિલ્લા વિકાસ અધિકારી સાહેબ એસપી સાહેબ અને જિલ્લા તંત્ર દ્વારા જે સતત મોનિટરિંગ કરવામાં આવી રહ્યું છે એના ભાગરૂપે આજ માંગરોળ તાલુકામાં જે ઘેડ વિસ્તારના ગામો છે જે અને નીચાણવાળા વિસ્તારો છે એમની અંદર આજે એનડીઆરએફની ટીમ અને અમારા તાલુકા પંચાયતના પ્રમુખશ્રી પણ સાથે છે એમની સાથે અમે આજે આ વિસ્તારની મુલાકાત લીધી બે બુજુર્ગ પરિવારને પણ રેસ્ક્યુ કર્યા અને સાથે એક મહિલા કે જે કાફી બીમાર છે એમને પણ રેસ્ક્યુ કર્યા અને એમને અહીંયા એકસો આઠ સુધી લાવી અને એમને આગળ એમના ઉપચાર માટે મોકલી દીધા છે અને હાલ પરિસ્થિતિ નોર્મલ છે અને હજી પણ વહીવટી તંત્ર અને અમારો ફિલ્ડનો સ્ટાફ તે ગ્રામ્ય લેવલે હાજર છે